अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। मेरे जानवर भी ठीक ठाक हैं, आपके भी जानवर माशाल्लाह से ठीक ठाक होंगे। अच्छा चले आए, आपको एक नया तरीका बताते हैं कि जानवर को खस्सी करने का तरीक़ेकार। कुछ लोग होते हैं जो जानवर के ताल्लुक जो उनसे या वो पूरे बाल निकलवा देते हैं। वो नहीं, जुल्म नहीं करना चाहिए जानवर के साथ, ठीक है, क्योंकि जानवरों में भी जान होती है, तो इस तरह जुल्म नहीं करना चाहिए जानवरों से। ठीक हो गया। दूसरा ये कि जानवर मेरा था माशाल्लाह सेहतमंद। आप वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा। उसको हमने नशे में ला के, यानी कि नशे का इंजेक्शन लगाया, लगा के, तो फिर उसको हमने ज़रा टोन करके तो फिर उसके हमने बतालू पंचिंग करवाए हैं। क्योंकि पंच करवाना भी वो इस तरह करवाना, पहले कपड़ा लाजमी उसकी रगों पे डालना आपने, ठीक है। जब वो प्लास से पंच करता है, कपड़ा लाजमी ऊपर चला के उसको पंच करवाना। पहले एक रग करवानी है, फिर उसके बाद दूसरी रग करवानी है कपड़ा रख के, ठीक है। फिर उसके बाद दोनों रगें पकड़ के फिर वो दोनों करेगा। क्योंकि जानवर ज़रा सेहत में हो तो नशे के बगैर आपने उसको खस्सी नहीं करवाना। अगर आप उसको ऐसे करवा लेंगे तो फिर वो नुकसानदेह है। फिर उस जानवर को अगर नींद की हालत में इंजेक्शन लगा के, यानी कि नशे का इंजेक्शन लगा के तो फिर करते हैं, तो उसका समझ लें घंटा 2 घंटा 3 घंटा ना मुंह से उसकी लालें भी निकलती रहेंगी। जैसे कि पानी निकलेगा, पानी वो निकलेगा, उसकी टेंशन नहीं लेनी आपने, ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला वो बेहतरी की तरह आएगा। जब खड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो उसके बतालों में बर्फ़ वाला पानी जौन सा था ना, ठंडा कोले का पानी, आपने वो उसके छट्टे मारने हैं उसको। सुबह दोपहर शाम वो मारें, उससे सो जाएगी। लेकिन वो जानवर को खस्सी आपने तब करवाना है जब रात को उसने सारा कुछ खा लिया, ठीक है। सुबह निहार मुँह, यानी कि सुबह आपने उसको कोई चीज़ नहीं देनी, ठीक हो गया। निहार मुँह उसको इंजेक्शन लगवा के, ठीक है, आप खस्सी करवा सकते हैं। चलें, आपकी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक हो गया। और दुआ में याद रखिएगा। माशाल्लाह आपके भी जानवर माशाल्लाह ठीक ठाक होंगे, मेरे भी माशाल्लाह जानवर ठीक ठाक हैं। चलें, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आप वीडियो देख के आपको अच्छी लगी तो उसे लाजमी लाइक कीजिएगा। चलें, आपको वीडियो हाँ जी ओडो भरे ओडो भाड़े आजा ढले ओडो द्वार तो ला सोनी भाई अल्लाह शुक्र तुम सुनाओ की हाल बकरी दा हुन हाँ दूसरा बच्चा है ही है फिर दूसरा बच्चा है सी वाह वेलो फिर वो आवा दीवार चल रही है फटाफट सामने दीवार के रख रही है आवा इन जाई बुखार बखूर तो नहीं है हुन ना नहीं बहुत नहीं देनी पैना डोला ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ 1 ਮਿੰਟ ਦਾ ਆੜ ਉਧਰੋਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਨੂੰ ਜਦਾ ਦੁੱਧ ਕੋਸਾ ਕਰਕੇ ਦੁੱਧ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਗਰਮ ਕਰੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਤੋਂ 3 ਮੋਟੀਆਂ ਲਾਚੀਆਂ ਮਸਾਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਪਾ ਲਓ ਕੱਲ ਦਿੱਤੇ बस ठीक है पट्टे हरे वंड वुंड कुछ नहीं खाता मेंगना मुंगना किसे नहीं करिए मेंगना पट्टे खादी नहीं करती दूध थोड़ा पिलाओ थोड़ा जरा हो कोसा करके यार आधा किलो दूध गर्म करो वो 2 चम्मच घ्यो से पा के तुम पिलाओ यार हाँ 2 चम्मच घ्यो से ही पा लो घाटा डाले के पत्थर पुत्र के मरूद दे चाहे के हम ताला हरा छिलके वगैरह और ज़बरदस्ती थोड़ा सा खिला दे थोड़ा गर्म टीके लेकिन बच्चे हमने पाला है माशाल्लाह, बहुत सेहतमंद था, जिस वजह से इसको नींदर का टीका लगाया, ठीक है जी। ये नींद में हो गया नशे में। अब इसको खस्सी कराया जा रहा है। एक पूरा दबा दिया गया है, अब एक रहता है। तो तू इतनी ना बनाई जा, सारे दी भी बना नहीं चाचू की नहीं बनानी, मैं फड़ल करके मार देनी चाचू दी भी बना पीछे हो गए, बना ले पीछे हो गए। मैं बेटा बदतमीजी नहीं करनी की ਇਹਦੇ ਕੀ ਇਹ ਗੁਨਾਹ नहीं पा तू ਵਾਲੀ तन समझ नहीं आती ਸਾਡੀ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ। अल्लाह खैर करे जी इंशाल्लाह अल्लाह मियां जी क्योंकि मैनू रात दे पाया ही, सवेरे कुछ भी नहीं पाया। चंगा किया
ਹੁਣ ਨਾ ਰੋਟੀ ਖਲਾਈ ਦਾ ਭਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਸਹੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਨਾ। ਸਿਰ ਤੋਂ ਜਾਂਦਾ ਜਰਾ ਖਰਾਕ ਖਾਤੀ ਉਹ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹਾਂ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਕਿ 20 ਤੋਂ 25 ਦਿਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰਮ ਚਾਹ ਹਾਂ ਨਾ 20 ਦਿਨ ਕੰਮ ਕਰ 20 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ੀਰਾ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਗੁੜ ਦਾ ਉਹ ਪਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆਂ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇ ਦਿਆ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਅਦ 20 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਹਾਂ 20 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਦੇ ਦਿਓ। इसको टीका कौन से लगा है अच्छा ਨਿੰਦਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲਾਂਦੇ ਨੇ ਕਾਬੂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ये तो मैं कह रहा था ਇਹ ਕਾਬੂ ਵਾਲਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। कुछ नहीं करते बस ਵੀ ਡਰ ਗਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਬਣਾ ਇਹ ਲਕੀਰ ਰੱਖਦੇ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਪੁਆਇੰਟ ਰੱਖਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਰਾਤਾ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਾਬੂ ਹੋਣਾ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਅਭੀ ਇੱਕ ਹੈ ਲੈਂਦੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਕੰਪਿਊਟਰ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਉਹ ਫੜ ਇੱਧਰ ਆ ਗਏ और 2-3 दिन मुंह तो पानी निकलता रहे नहीं एक दिन या शाम तक 100 रुपये नहीं सट्टे मारने ने सट्टे मारते तो ਓਏ ਹੋ ਗਿਆ नहीं होगा कचरा पूरा अंदर जो के अंदर लाया ना तो फ्रिज रखा तो खाती रहेगी लेकिन उनसे खाना खुना खाएगा कि नहीं नहीं घट ही नशा लथेगा तो फिर है ना नशा बच्चे का फिर खाएगा तो फिर भी घट आज शायद खा ले ये ताबू चुप कर लिया बिल्कुल थोड़ा थोड़ा खाए नहीं सामान देगा और नहीं है खिलाएगा तू और नहीं खिला पापा देख लो उसको दे मुझे उंगली आई चल जा पतरा दे जगह जरा मजबूत है ना ताकतवर है ना ओ बस लिया और जान एक लगा दे हर 2-3 मिनट लगा दे यार एक वो भी लगा दे चलो बकरी आ गई आंदे डर गई वो 2-4 घंटे कर दे ਗੱਟੂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਗਿਆ ਕਰਵਾ कौन लगा ਗੱਟੂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ये कौन लगा नहीं ठीक है ये मकसद है कि अब दवाई दवाई भी नहीं पाता जान का नहीं मारता फिर गुड्डू के संजी देना उसका काम बंदी दे बाबा जूर पतंगा उड़ ਚੱਲ गया ਬੰਦ ਕਰ